हेलो दोस्तों, मैं हूँ विशाल और मैं आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ दोस्तों, अगर आपके फेसबुक एप्लीकेशन पर आपने जो स्टोरी लगाई है या किसी और की स्टोरी है तो उस प्रॉब्लम कैसे फिक्स आउट करें, कैसे सॉल्व करें। जैसे कि मैंने अभी हाल स्टोरी लगाई है तो इस पर आवाज़ नहीं आ रही, साउंड प्रॉब्लम। तो इस प्रॉब्लम कैसे फिक्स आउट करें एंड कैसे सॉल्व करें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो में एंड तक देखना। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक एंड शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। जैसे कि मैंने स्टोरी लगाई, इस पर आवाज़ नहीं आ रही है और ऊपर आ रही है, तो इस प्रॉब्लम कैसे फिक्स आउट करें। चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले करना क्या है, अपन को चलना है अपनी प्ले स्टोर एप्लीकेशन पे जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर सर्च बार में सर्च करना है फेसबुक सर्च करने के बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर सर्च करना है और यहाँ पर अपडेट आ रहा है, फेसबुक अपडेट कर लेना है। इतना करने के बाद दोस्तों आपको ये प्रॉब्लम नहीं आएगी यार। एक इसके बारे में आपको सेटिंग में चलना है। अपडेट करने के बाद में दोस्तों यहाँ से बैक होना है। बैक होने के बाद में दोस्तों अपन को चलना है, अपने करना क्या है, सिंपली फेसबुक पे प्रेस करना है। प्रेस करने के बाद दोस्तों ऐप इन्फो का ऑप्शन आ जाता है। यहाँ पर ऐप इन्फो पे जाने के बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर करना क्या है, यहाँ पर जाना है अपन को नीचे की ओर। स्क्रॉल डाउन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर स्टोरेज में जाके यहाँ पर क्लियर कैश कर देना है और यहाँ से बैक होना है और डाटा यूज में जाके अगर डिसेबल मोबाइल डाटा, डिसेबल वाईफाई हो इस प्रकार से हो तो इसको ऑफ कर देना। इतना करने के बाद में दोस्तों आपको यहाँ पे जाना है परमिशन पे जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर साउंड प्रॉब्लम है, जैसे कि माइक्रोफोन है, अगर ये डोंट अलाउ हो इस प्रकार तो यहाँ पर अलाउ कर देना है इस प्रकार से। इतना करने के बाद में दोस्तों ये प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी दोस्तों, फिक्स आउट हो जाएगी एंड सॉल्व हो जाएगी। तो आई होप दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर सब्सक्राइब जो करना। धन्यवाद दोस्तों, वीडियो समाप्त होती है।